एवरीवन कैसे हैं सब उम्मीद है कि सब खैरियत से होंगे आज जैसे ही मैं कहीं काम से बाहर जाने को निकली और अपनी गाड़ी में आई तो ड्राइवर से गाड़ी निकालने के लिए पीछे सड़क पे बहुत ज़्यादा रश था इतना ज़्यादा रश कभी मैंने यहाँ पर नहीं देखा तो मैं बहुत हैरान हो रही थी कि इतनी ज़्यादा ट्रैफिक कहाँ से आ गई इतनी बड़ी बड़ी बसें और बहुत सी कारें और इतना कि मुझे निकलने का रास्ता भी नहीं मिल रहा था तो तकरीबन 20-25 मिनट में वहीं पे रुकी रही ताकि कोई क्लियर हो तो मैं गाड़ी बाहर निकालूं लेकिन वो रास्ता क्लियर ही नहीं हो रहा था और मैं इतनी हैरान थी कि के कनाडा में इतने ज़्यादा लोग आ गए हैं सिर्फ एक रात में कि पूरा हमारा जो रोड है जो हमारे घर के सामने रोड है वो सारी ब्लॉक भी हो गई है यहाँ ट्रैफिक ट्रैफ़िकली काफ़ी ज़्यादा होगी है पहले से पिछले कुछ सालों की नस्बत क्योंकि बहुत ज़्यादा लोग यहाँ पे आ रहे हैं दोस्त तो हवाले से लेकिन है आज तो हद ही हो गई थी सो 20-25 मिनट खड़े रहने के बाद उसके बाद ये वीडियो बनाने के बाद फिर मैंने ट्राई किया कि इसी रश में बाहर निकलना है तो फिर मैं निकली अभी मैं आपको वो रश भी दिखाऊंगी जो कितना ज़्यादा था और उसकी वजह भी आपको बताऊंगी फिर मुझे पता चला क्योंकि हमारे घर के पास एक सबवे स्टेशन है तो आज किसी वजह से वो बंद है एक दो तो स्टॉप उसके बंद है शायद कंस्ट्रक्शन की वजह से इस वजह से ये सारे लोग जो हैं मुसाफिर जो हैं वो सबवे के ऊपर जो है रोड उस पर सफ़र कर रहे हैं बसों से सफ़र कर रहे हैं तो इस वजह से यहाँ पर ट्रैफिक बहुत ज़्यादा हुई है आज अक्सर लोग जो है वो सेकेंड फ्लोर कह लें कि जेर ज़मीन जो ट्रेन है सबवे ट्रेन उस पर सफ़र करते हैं मैं सोची थी कि इस ट्रेन ने इस सबवे जो ट्रैक है इन्होंने ट्रेन ने कितने ज़्यादा जो आबादी है उसको कवर किया हुआ है जिनको वो डेली बेस पे लाते और ले जाते हैं और क्योंकि वो जमीन के नीचे सेकंड फ्लोर पे है तो ऊपर बिल्कुल सब कुछ स्मूथ रहता है और पता भी नहीं चलता कि इतनी आबादी है या इतने लोग हैं और अगर ये सारे लोग ऊपर आ जाएँ तो फिर तो पाँव रखने की जगह नहीं बचेगी और कैनेडा में रह के एक चीज़ हमने सीखी है और वो है सब्र करना हर चीज़ के लिए सब्र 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 और अगर यूँ हो तो फिर तो हमारे सबर का क्या ही बात होगी अगले लेवल पर पहुँच जाएगा तो ये थे मेरी आज की वीडियो अपना बहुत सा साया रखेगा मिलेंगे अगली किसी वीडियो में तब तक तो के लिए अल्लाह हाफिज़